वेलकम टू माय चैनल किचन क्वीन। आज आसतु बनैबा राशि लड्डू जोड़ा कि गणेश ठाकुर बहुत ही प्रिय भोग। तेबे चलतु देखि नबा यार प्रस्तुति। राशि लड्डू बनैबा मुझे नहीं 2 कप राशि, 1 कप गुड़ आ 1 टेबल स्पून घी। एबे चलतु आम राशि को प्रथमे भाजी नबा। मुझे गोटे कड़ई बसई नहीं एथिरे मुझे ये राशि गुड़ी को ऐड करदेवी। आपको आम धीरे धीरे लो फ्लेम रे भाजीबा। मन रखिए गैस रो फ्लेम को लो रखिए ना खसा पोड़ी जीवो। 4 ରୁ 5 मिनिट भाजिला परे हम याको बाहर कर दबा। टिके देखंतु कलर चेंज हे आसलानी। तेबे देखंतु 4 ରୁ 5 मिनिट हमर हे गलानी। खसार कलर भी चेंज हे गलानी और बास्ना भी आसलानी। आमे अबे याको गोटे जगह को बाहर करनबा। टिके समय ठंडा हवा पई याको छाड़ी दबा। आ ता भितरे आमे से सेम कड़ई रे किछि घी जो नेथिले ताको ऐड कर दबा एवं सेथिरे जो गुड़ नेथिले से गुड़ को पके दबा। गैस रो फ्लेम को लो रे ही रखिबे। एबे गुड़ को एमती भांगी देबे। गुड़ को बेसी समय भाजबेनी, जिते जल्दी मेल्ट हो जिवो आमे से राशि को एथरे ऐड कर दबा। देखंतु गुड़ मोर टिके टिके मेल्ट हेलानी। आको एमती कंटिन्यूअस घांटू थिबे। देखंतु गुड़ आमर अठालिया हे आसलानी। आको टेस्ट करिया पई मु एठी गोटे पानी गिनारे गोटे ड्रॉप पकेबी। देखंतु एटा जमा स्प्रेड होउनी तो एटा कंप्लीटली मोर हे गलानी। ए चॉकलेट भली हेची। तेनु एथरे आमे एबे जो खसा नेथिले ताको ऐड कर दबा। आ या सहित गैस रो फ्लेम को मध्य ऑफ कर दबा। एबे आमे आकु भलो भाबे मिसे दबा। जल्दी जल्दी मिसेबे। तेबे देखंतु आकु मु भलो भाबे मिसे नेली। आ एटा गरम थिबा अवस्था रे ही हमकु एबे लड्डू बनेया को पड़िबो। ठंडा हे गले लड्डू हे परिबनी। तेनु चलंतु अबे लड्डू बने नबा। लड्डू बनेला बेले आपको टिके पानी हाथ होइके बनेबे तले से ठीक सेप आसीबो। एभली भाबे मु सबु लड्डू को बनै नेबी। आ मझिरे मझिरे टिके पानी हाथ होउथबे। तबे देखंतु प्रस्तुत हो जाइछि राशि लड्डू। आपको बनैबा बहुत ही इजी। तेणु आपण मैंने आपको गणेश पूजा रे निश्चित बनातु और ठाकुर पाखे भोग लगातु। तेबे निजर मतामत जणे को भूलिबेनी। आपण जदि मो वीडियो गुडी को आपन को भल लागुची तेबे प्लीज मो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करिया को भूलिबेनी।